Welcome to my YouTube channel, Hoxer History. We will discuss here today chapter number 2 of class 8. Okay, the name of the chapter number 2 is, that is, the rise of regional power. In our previous class, we have discussed here today, the ideas of history. The ideas of history we had discussed, and in details we had discussed. Okay. Today we are going to discuss chapter number 2. Okay, देखिए, rise of regional power. Okay, this topic first we discuss the meaning of the rise of regional power. Rise of regional power का माने क्या होता है, meaning क्या होता है? Okay, तो देखिए, we know हम लोग class 7 में पढ़ चुके हैं, and in the last chapter before the exam of third periodical exam, तो we had discussed that. The causes of the downfall of the Mughal Empire. Okay, in details we had discussed in class 7. In class 8, the same topic again we will discuss. Okay, we will repeat. हम लोग उसको repeat करेंगे. तो rise of regional power का मतलब ये होता है कि when Mughal Empire became weak, जब वो लोग weak हो गए, तो three states emerged. Okay, three provincial powers emerged. Number one, Bengal. Okay, Bengal, जिसको हम लोग मुर्शिद कुली खान, by मुर्शिद कुली खान ये power grow किया. उसके बाद दूसरा है अवध. Okay, सादत खान. Okay, and number three was हैदराबाद. हैदराबाद, कमरुद्दीन खान, जिनको टाइटल मिला था. नजमुल मुल्क. Okay, नजमुल मुल्क and असफ जाह. Okay, these titles he acquired. Okay, तो ये तो रीजनल पावर जो तीन इमर्ज हुआ, ओके, बंगाल, अवध एंड हैदराबाद, इट वाज बिकॉज ऑफ द वीकनेस ऑफ मुगल एम्पायर. ओके, आफ्टर द डाउनफॉल ऑफ आफ्टर द डेथ और आफ्टर द डिमाइज ऑफ औरंगजेब के मरने के बाद 1707 में, ये रीजनल पावर इमर्ज किया. हम लोग पिछले क्लास में डिस्कस कर लिए थे कि हम लोग जो टाइम पीरियड होगा जो हिस्ट्री का, वो 1707 टू 1947, the death of Aurangzeb, or 1947, the independence, means India got independence 1947. Okay, so this is the period we will discuss. तो हम लोग आइए सबसे पहले इसको जो downfall of the Mughal Empire है, यहाँ पे हमने सब लिख दिया है, you can note down also. तो before discussing the downfall of the Mughal Empire, the very important topic which we have to discuss, the chronological order of the Mughal emperors. तो वो chronological order जानने के बहुत अच्छा. तो from where? From Babur. Okay, from Babur we will discuss to Bahadur Shah Zafar. Bahadur Shah the second, or Bahadur Shah Zafar. तो इतना याद रखना, from Babur to Bahadur Shah Zafar. Okay, about 15 rulers. Okay, about 15 rulers. इतना याद रखना, it is very difficult. तो I have applied one technique to remember the names of the Mughal emperors from Babur to Bahadur Shah Zafar. Okay, Bahadur Shah Zafar. तो उसका जो technique होगा याद करने का, ये याद रखने का, वो होगा भाजी सब्जी फॉर मासा. ये टेक्निक है याद रखने का पूरा, फ्रॉम बाबर टू बहादुर शाह जफर तक पूरा नाम, 15 नाम, 15 नेम्स इफ यू वांट टू रिमेंबर. ओके, देन ये टेक्निक आपको याद रखना होगा, क्या? भाजी सब्जी फॉर मासा. ओके, यहां देखिए, बी फॉर बाबर. ओके, पीरियड 1526 टू 1530, द फाउंडर ऑफ मुगल एम्पायर. ओके, मुगल एम्पायर, बाबर, जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर, ही हैड पार्टिसिपेटेड इन द फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत अगेंस्ट इब्राहिम लोदी. ओके, ऑन 21st अप्रैल 1526, एंड ही हैड डिफीटेड इब्राहिम लोदी. ओके, ही वाज विक्टोरियस एंड ही हैड फाउंडेड मुगल डायनेस्टी. ओके, बाबर, जहीरुद्दीन मोहम्मद, ही डाइड इन 1530. नेक्स्ट रूलर, यहां देखिए, भाजी का एच फॉर हुमायूं. हुमायूं का दो पीरियड है. ओके, हुमायूं का दो पीरियड है, 1530 टू 1540 एंड 1555 टू 1556. ये 10 साल कहां चले गए थे? ओके, नॉट 10 साल, 15 साल.
Okay, so 1540, he was defeated by Sher Shah Sur, okay, the founder of the Sur dynasty in India. Okay, and he was defeated in the Battle of Belgaum in the year 1540. और उसके बाद शेरशाह इसको भगाने के बाद, ओके, इसको खदेड़ने के बाद शाहजहां को, हुमायूं को, he founded Sur dynasty, who शेरशाह सूर, ओके. उसके बाद जब दोबारा जब शेरशाह का जब पीरियड खत्म हो गया, उसके सक्सेसर्स दे वेर वेरी वीक, सो हुमायूं को जब व्हेन ही केम टू नो के अब इंडिया में दोबारा रूल को एस्टैब्लिश किया जा सकता है, तो 1555 में वो दोबारा इंडिया आए, वो ईरान चले गए थे, ओके, दोबारा आए. अब 1556 में वो सेकेंड बैटल ऑफ पानीपत, जो आपका जो 22 अक्टूबर 1556 को हुआ, उससे पहले ही वो मार्च के महीने में मर गए थे, एक्सपायर कर गए थे, ओके, एक्सीडेंटल उनका डेथ हो गया था. उसके बाद यहाँ पे देखिए ए, ओके, ए फॉर अकबर, ओके, ए फॉर अकबर, अकबर का पीरियड 1556 to 1605. अकबर, ओके, अकबर मींस हिज मेंटर, हिज टीचर बैरम खान, ओके, बैरम खान पार्टिसिपेटेड इन द सेकेंड बैटल ऑफ पानीपत, ओके, सेकेंड बैटल ऑफ पानीपत, एंड ही हैड डिफीटेड द हिंदू रूलर हेमू, ओके, हेमू हु हैड गॉट द टाइटल ऑफ विक्रमादित्य, ओके. तो अकबर का पीरियड को 1556 to 1605. ओके, नेक्स्ट दैट इज जीआई. अब जीआई बचा है, ओके, तो जीआई मतलब जहांगीर, ओके, द पीरियड ऑफ जहांगीर इज 1605 to 1627, ओके, 1625 to 1627. देन एस, सब्जी का एस, एस एस फॉर शाहजहां, पीरियड 1627 to 1658. उसके बाद ए, सब्जी का ए, ओके, औरंगजेब, ओके, औरंगजेब का पीरियड 1658 to 1707. उसके बाद बी, बी से बहादुर शाह द फर्स्ट, बहादुर शाह द फर्स्ट का पीरियड 1797 to 1712, ओके. उसके बाद आप देखिए जे आई, सब्जी का जे आई, ओके, तो जे आई मतलब जहांगीर शाह आफ्टर द डेथ ऑफ, सॉरी, ये बी, बी, ओके, सब्जी का बी, तो बहादुर शाह, बहादुर शाह का पीरियड 1797 to 1712, ओके. उसके बाद जी आई, जी आई का मतलब है जहांगीर शाह, जहांगीर शाह का पीरियड 1712 to 1713. उसके बाद अब आइए फोर, ये फोर, ओके, फोर, फोर का देखिए, फोर सिंगा फरुशिया, फरुशिया का पीरियड कब हुआ, 1713 to 1719. उसके बाद है मा, मा, मा का एम लेंगे, ओके, एम फॉर मोहम्मद शाह, ओके, मोहम्मद शाह. एक चीज और मैं बताना भूल गया, यहाँ जो आप देख रहे हैं जहांगीर शाह, ओके, जहांगीर शाह को हम लोग शाह रंगीला भी बोलते हैं, ये लिख दिए, ये एक चीज लिख लीजिए, जहांगीर शाह के बाद, जहांगीर शाह को हम क्या बोलेंगे, शाहे बेखबर, ओके, शाहे बेखबर, व्हाई, बिकॉज़ ही डिड नॉट टेक एनी इंटरेस्ट, बोलोगे वो कुछ इंटरेस्ट नहीं लेते थे अपने एम्पायर को डेवलप करने के लिए, एडवांस बनाने के लिए. तो शाहे बेखबर को इंग्लिश में हम बोलते हैं हिटलेस किंग, ओके. तो हम लोग बात कर रहे थे फरुशिया, तो फरुशिया का पीरियड हुआ 1713 to 1719. उसके बाद एम है, एम, एम फॉर मोहम्मद शाह, मोहम्मद शाह का पीरियड 1719 to 1748. मोहम्मद शाह को शाह रंगीला बोलते हैं, मोहम्मद शाह को क्या बोलते हैं, शाह रंगीला. ये बड़ा ये कलरफुल माइंड के आदमी थे, ओके, काम धाम नहीं करते, दिन भर नाच गाना और इंजॉयमेंट दिन भर किया करते थे, इसलिए इनको कहा जाता है शाह रंगीला, ओके. तो उनका पीरियड हो गया 1719 to 1748. उसके बाद एक और ए आता है, ओके, एक और ए आता है, तो उसको बोलेंगे अहमद शाह, ये मां का पहला वाले अहमद शाह, अहमद शाह का पीरियड 1748 to 1754. उसके बाद नेक्स्ट ए, उसको क्या कहेंगे, आलमगीर द सेकेंड. ये आलमगीर द सेकेंड इसलिए लिखा हुआ है सेकेंड, क्योंकि
औरंगजेब आलमगीर उनका जो टाइटल था औरंगजेब का उसको बोलते हैं औरंगजेब आलमगीर द फर्स्ट, उनका पूरा नाम है औरंगजेब आलमगीर द फर्स्ट, इसलिए आलमगीर द सेकेंड यहाँ लिखा हुआ, फर्स्ट तो ऑलरेडी हो चुके हैं औरंगजेब, ओके तो आलमगीर द सेकेंड उनका पीरियड वो 1754 टू 1758, ओके उसके बाद आता है नंबर एस का, एस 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 फॉर शाह आलम द सेकेंड, ओके शाह आलम द सेकेंड, शाह आलम द सेकेंड उनका पीरियड वो 1758 टू 1806, ओके 1758 टू 1806, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ओके ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि व्हेन इन बंगाल बैटल ऑफ बक्सर वाज फाउट, ओके 1760 जब बक्सर हुआ मीर कासिम, ओके तो ये शाह आलम द सेकेंड हैड सपोर्टेड मीर कासिम एंड नवाब ऑफ अवध शुजाउद्दौला, ओके उसके बाद जो ट्रीटी हुआ, ओके तो शाह आलम द सेकेंड दीवानी राइट इंग्लिश को दिए, दीवानी राइट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, शाह आलम द सेकेंड ग्रांटेड दीवानी राइट्स, ओके दीवानी राइट्स, दीवानी दीवानी राइट्स, ओके दीवानी राइट्स टू इंग्लिश, दीवानी राइट्स टू इंग्लिश, ओके उसके बाद और आगे हम बढ़ते हैं, देखिए अब ये डबल ए है, तो डबल ए का क्या होगा, अकबर द सेकेंड, अकबर द सेकेंड इसलिए लिखा रहा है कि अकबर, ओके अकबर द फर्स्ट या ऑलरेडी है जिनका पीरियड हुआ 1556 टू 1605, ओके तो इसलिए अकबर द सेकेंड, ये अकबर द सेकेंड इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट, वाई बिकॉज अकबर द सेकेंड है रिक्वेस्टेड राजा राम मोहन राय, वो रिक्वेस्ट किए थे राजा राम मोहन राय कि आप इंग्लैंड जाइए और मेरा जो इंग्लिश पेंशन बंद कर दिए, पेंशन को दोबारा शुरू करवाइए, ओके तो इसलिए राजा राम मोहन राय वाज द फर्स्ट मैन हु हैड टेकन द सी वॉयज, वो समुद्री सफर करने वाले पहले इंडियन, बिकॉज इट वॉज रिगार्डेड एज अ टैबू, ओके इट वॉज रिगार्डेड एज अ टैबू, इट वॉज नॉट अलाउड बाई द रिलीजन, ओके सो अकबर द सेकेंड हैड सेंट राजा राम मोहन राय टू स्टार्ट हिज पेंशन टू इंग्लैंड, और राजा राम मोहन राय वही 1833 में वही बिस्टॉल इंग्लैंड में एक्सपायर कर गए, ओके तो नेक्स्ट हुआ बी, ओके बी से क्या हुआ बहादुर शाह जफर, बहादुर शाह जफर का पीरियड हुआ 1837 टू 1857, 1837 टू 1857 दिस इज द पीरियड ऑफ बहादुर शाह जफर, ओके बहादुर शाह जफर, ओके बहादुर शाह जफर, तो ये हम लोग 15 रूलर्स के बारे में देखें, और इसको याद रखने का सबसे आसान तरीका है भाजी सब्जी और मां साहब, इसको याद रखिएगा आराम से याद रहेगा, ओके और इसको याद रखना बहुत जरूरी है क्योंकि आप जो पूरा इसको पढ़ेंगे आज ये जो टॉपिक आप जो देखेंगे ये पूरा टॉपिक इसी पे निर्भर करेगा और आपको याद रहना चाहिए, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, ओके एनीवे तो हम लोग जो डिस्कस कर रहे थे कि रीजनल पावर्स, तो रीजनल पावर्स में तीन जो हमने क्लास के शुरू में ही बताया कि रीजनल पावर्स में बंगाल अवध और हैदराबाद ये तीनों इमर्ज किए, ओके तो इमर्जेंस का जो मेन रीजन है बिकॉज ऑफ द वीकनेस ऑफ द मुगल, ओके मुगल के वीकनेस वीक होने की वजह कर थ्री रीजनल पावर इमर्ज किया, ओके वो सामने आया, ओके तो उसको हम लोग तो बाद में देखेंगे, आइए सबसे पहले ये देख लें कि वो जो काउसेस वो क्यों मुगल एम्पायर वीक हो गए, ओके व्हाई द मुगल डायनेस्टी बिकेम वीक, व्हाट वेर द रीजंस, व्हाट वेर द काउसेस, ओके देयर इज अ वेरी गुड सेइंग इन अरबिक, ओके अरबी में बहुत ही अच्छा कोटेशन है, ओके वन हु टेक्स बर्थ ही हैज टू डाई, वेयर देयर इज लाइट डार्कनेस इज इनएविटेबल, मतलब कि अगर कोई पैदा हुआ तो उसको मरना होगा, अगर कहीं पे डार्क है अगर कहीं अंधेरा है तो कहीं अगर उजाला है तो अंधेरा भी एकदम हो के रहेगा लाजिम, ओके दिस इज द नेचुरल फेनोमेना, ये कुदरत का लॉ है, दिस इज द फॉर्मूला ऑफ द आई मीन दिस यूनिवर्स, इस यूनिवर्स का ये फॉर्मूला है, तो कैसे हो सकता है कि मुगल डायनेस्टी could be exempted from that formula, okay that maxim, to dekhi rise hua battle of plassey se battle of panipat se, okay 1521st april 1526 aur ye rise bahut zyada epic mein pahuncha aurangzeb ke time mein, okay during the period of aurangzeb india ka jo the territory tha mughal impact, our territory could expand here and it reached to its
इट रीच टू इट्स पेनिकल, वो एकदम अपने चरम पे पहुंच चुका था. ओके, ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ औरंगजेब उतना ज्यादा सक्सेस अब नहीं मिल सकता था. वो आप वेल्थ के हिसाब से बोलिए, टेरिटरी के हिसाब से बोलिए, ताकत के हिसाब से बोलिए, औरंगजेब सब हासिल कर चुके थे. बट what were the reasons, okay, कि औरंगजेब के मरने के जस्ट कुछ सालों के बाद वो ताश के घर के जैसा वो ढेर हो गया. ओके, व्हाट वेर द रीजन. तो आइए हम लोग उसको देखते हैं, व्हाट वेर द कॉसेस ऑफ द डाउनफॉल ऑफ द मुगल डायनेस्टी. पहला देखेंगे जो कॉज है वो है औरंगजेब्स रिस्पॉन्सिबिलिटी. औरंगजेब कैसे जिम्मेदार है. ओके, औरंगजेब अपने टाइम में जब व्हेन ही हैड बिकम द रूलर, ओके, इन द ईयर 1658, ओके, तो उन्होंने क्या किया कि आपका वो डेकन पॉलिसी, ओके, डेकन पॉलिसी, ही एक्सेप्टेड डेकन पॉलिसी. मींस गोलकंडा हुआ, और भी जैसे कुछ नाम्स है देखा जा सकता है, गोलकंडा हुआ, बीजापुर हुआ, और वो दूसरा रीजन्स जो डेक्कन में पड़ता है. ओके, तो ये लोग, ये सब इलाका, सभी रीजन औरंगजेब के अथॉरिटी को चैलेंज करने लगे. ओके, तो औरंगजेब ने क्या किया, दिल्ली से हट गए एंड ही बिगन ही एस्टैब्लिश इन डेक्कन. ओके, वो एस्टैब्लिश में जाके वहां बस गए, डेक्कन में जाके बस गए, और वहीं से डेक्कन को कंट्रोल करने लगे. ओके, 25 साल तक डेक्कन में वो लोग गोलकंडा, बीजापुर और भी दूसरा जो इलाका था डेक्कन का, उसको सप्रेस करने के लिए, उसके रिवोल्ट को सप्रेस दबाने के लिए, ओके, खत्म करने के लिए 25 साल लगा दिए. ओके, और तो और जितना भी देखते हैं कि औरंगजेब के टाइम में, औरंगजेब के टाइम में इंडिया का फाइनेंशियल कंडीशन, इंडिया का इकोनॉमिकल कंडीशन बहुत अच्छा था, लेकिन ट्रेजर तिजोरी का, ओके, स्टेट फाइनेंस का बहुत ज्यादा हिस्सा इन्होंने डेक्कन पॉलिसी में लगा दिया. ओके, तो इकोनॉमिकली वीक तो नहीं हुआ, लेकिन असर पड़ा. ओके, तो डेक्कन पॉलिसी को हम लोग डेक्कन अल्सर अगर कहते तो बुरा ना होगा, गलत नहीं होगा. वो कैसे, क्योंकि हम लोग को पता है नेपोलियन बोनापार्ट, ओके, नेपोलियन बोनापार्ट स्पेन पर अटैक किए और वो स्पेन नेपोलियन के लिए एक गले का हड्डा बन गया. ओके, वो एक अल्सर बन गया. ओके, तो जिस तरह से नेपोलियन के लिए स्पेन प्रूफ टू बी एन अल्सर, ओके, दैट इज व्हाई इट इज कॉल्ड स्पैनिश अल्सर. तो हम लोग कह सकते हैं कि डेक्कन वाज एन अल्सर फॉर औरंगजेब, एंड ये रीजन बना डाउनफॉल ऑफ औरंगजेब का. ओके, दूसरा जो हम लोग देखेंगे कि अकबर, ओके, अकबर मतलब ये उसका पोता, परपोता, ओके, औरंगजेब का परपोता, ओके, ग्रेट ग्रैंड सन, ओके, अकबर हैड एबोलिश्ड, ओके, अकबर हैड एबोलिश्ड जिजिया इन 1564. ओके, अकबर हैड एबोलिश्ड, खत्म कर दिया जिजिया. दिस वाज अ काइंड ऑफ अ टैक्स विच वाज टेकन, विच वाज ड्रॉन फ्रॉम द नॉन मुस्लिम हिंदू ब्रदर्स. ओके, तो अकबर ने कहा कि नहीं, एवरीवन इज इक्वल बिफोर मी, एवरीवन इज इक्वल इन द, एवरीवन इज लाइक ब्रदर्स, ओके, ऑल हिंदूज एंड मुस्लिम्स आर इक्वल इन माय आई. ओके, तो जिजिया नहीं होना चाहिए. ओके, तो इन्होंने 1564 में जिजिया को एब्लिश कर दिया, जिजिया को एब्लिश कर दिया. लेकिन औरंगजेब, ओके, औरंगजेब ही रीइंट्रोड्यूस जिजिया इन द ईयर 1679. औरंगजेब रीइंट्रोड्यूस जिजिया, ओके, रीइंट्रोड्यूस, दोबारा इन्होंने इंट्रोड्यूस कर दिया. तो दोबारा जब किया तो हिंदू ब्रदर्स, ओके, दे बिकेम अगेंस्ट औरंगजेब, वो औरंगजेब के खिलाफ चले गए. ओके, दे बिकेम अगेंस्ट औरंगजेब, और औरंगजेब का कुछ कुछ पॉलिसी नॉट ऐसा नहीं कि टोटल पॉलिसी. ओके, तो ये जो पॉलिसी था औरंगजेब का जिजिया को इंट्रोड्यूस करना, तो ये हिंदुओं को अगेंस्ट कर दिया. अब हम लोग हिस्ट्री के स्टूडेंट हैं, अब हम लोग को ये समझना होगा कि औरंगजेब क्यों इसको रीइंट्रोड्यूस किए, क्या इकोनॉमिक कंडीशन कैसा था,
ये हम लोग को हिस्टोरिक पर्सपेक्टिव में जाकर उस वक्त के इकोनॉमिक हिस्ट्री को देखकर ये फैसला लेना होगा कि औरंगजेब ने ठीक किया या गलत किया, ना हम लोग उस इस सिलसिले में भी बात नहीं करेंगे। ओके, तो ये हुआ। उसके बाद औरंगजेब का जो पॉलिसी था, जैसे हम लोग देखेंगे मराठा, सिख, मराठा हुआ, सिख हुआ, उसके बाद आप लिख दीजिए मराठा सिख हुआ, और एक दो नाम जैसे है मैं बताता चलूं कि मराठा सिख बंडेला, उसके बाद जास, ओके, जास राजपूत, ओके, इन लोगों से रिलेशन खराब कर लिया। ओके, औरंगजेब इन लोगों के साथ रिलेशन अच्छा रहता, अगर सिख कर लेंगे, ओके सिख, ओके पंजाबी सिख का कर लेंगे तो हम लोगों को पता है, ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछ सकता है कि जहांगीर के टाइम में, ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ जहांगीर, ओके ही गॉट किल्ड, उसने कत्ल करवा दिया था किसका, फिफ्थ सिख गुरु ऑफ सिख अर्जुन देव वाज गॉट असैसिनेटेड, वाज गॉट किल्ड, वाज गॉट मर्डर्ड बाय द ऑर्डर ऑफ जहांगीर। ओके, हु? अर्जुन देव, फिफ्थ सिख गुरु। और औरंगजेब के टाइम में सिख के नाइन्थ गुरु, गुरु तेग बहादुर, ओके, वाज गॉट मर्डर, उसको मर्डर करवा दिया गया ऑन द ऑर्डर, बाय द ऑर्डर ऑफ औरंगजेब। तो रिलेशन बिटवीन मुगल्स, ओके, बिटवीन मुगल्स एंड सिख बिकेम टॉक्सिक, बिकेम बिटर, खराब हो गया रिश्ता। ओके, किसके दरमियान? मुगल सिख के दरमियान। उसके बाद राजपूत, हम लोगों को पता है अकबर का जो पॉलिसी है, राजपूत पॉलिसी वॉज वेरी फेमस पॉलिसी। ओके, ही ब्रॉट राजपूत, ओके, ही ऑल्सो मैरिड द राजपूत लेडीज, ओके, सो इन दिस वे ही वन राजपूत। ओके, बट इट इज सेड के औरंगजेब के कोर्ट में राजपूत अकबर के कोर्ट में जितना हुआ करते थे उससे भी ज्यादा होता था, लेकिन इन द लास्ट फेज ऑफ हिज लाइफ, जिंदगी के आखिरी लाइफ में, जिंदगी के आखिरी पार्ट में औरंगजेब का रिलेशन था राजपूत के साथ, वो खराब हो गया। ओके, उसके बाद जास और बंडेला, उसके साथ भी रिलेशन औरंगजेब का ठीक नहीं था। उसके बाद आइए मराठा। ओके, मराठा में हम लोग देखेंगे शिवाजी। ओके, शिवाजी वाज अ कंटेम्पोररी ऑफ औरंगजेब। तो यहां हम लोग देखते हैं क्या चीज कि औरंगजेब के टाइम में शिवाजी वो राइजिंग स्टार थे। ओके, तो और बहुत सा फोर्ट्स, मुगल फोर्ट्स को वो कब्जा कर लिए थे, ही कैप्चर। ओके, तो क्या हुआ कि फिर औरंगजेब ने कई लोगों को भेजा कि जाइए आप उसको हरा करिए, लास्ट में आपका मराठा को कैप्चर कर लिया गया और लाया गया मुगल कोर्ट में। उसके बाद फिर उसको बहुत दिनों तक अरेस्ट करके रखा गया और इस तरह शिवाजी कुछ दिनों के बाद आंख में धूल झोंक कर ये निकल जाते हैं। बट मराठा का रिलेशन औरंगजेब के साथ वो अच्छा नहीं था। ओके, औरंगजेब के साथ उन लोगों का अच्छा रिलेशन नहीं था। और हम लोग देखेंगे और इसके बाद भी हम लोग देखेंगे कि मराठा आफ्टर द डेथ ऑफ शिवाजी, वो लोग चाह रहे थे कि एक हिंदू राष्ट्र, ओके, हिंदू यहाँ से इंडिया से मुसलमानों को हटाकर हिंदू राष्ट्र, ओके, हिंदू पद पादशाही, हिंदू पद पीएडी पद पाद पीएडी पाद शाही, हिंदू पद पादशाही, ये फॉर्मूला लगाया कि हिंदू जो ये जो कंट्री है ये यहाँ मुगल जो कैप्चर किए हुए उन लोगों को हटाया जाए। ओके, तो हिंदू पद पादशाही का मामला हुआ और हम लोग डिटेल्स में देखेंगे और हम लोग इसको हम लोग डिटेल्स में जानेंगे इस टॉपिक में जब राइज ऑफ मराठा में आएंगे। ओके, तो ये नंबर एक हेडिंग हुआ, क्या चीज, औरंगजेब रिस्पॉन्सिबिलिटी। नंबर टू हेडिंग था हम लोगों का वीक सक्सेसर ऑफ औरंगजेब। ओके, वीक सक्सेसर आफ्टर द डेथ ऑफ औरंगजेब, औरंगजेब डाइड इन द ईयर 1727, औरंगजेब का जो डेथ हुआ वो 1727 में हुआ,
लेकिन औरंगजेब के बाद जो सक्सेसर है, तो औरंगजेब के बाद बहादुर शाह द फर्स्ट उसको हम लोग शाह बेखबर कहते हैं, हीडलेस किंग कहते हैं, ओके हीडलेस किंग कहते हैं, क्योंकि ये जितना भी काम था कोर्ट का, ओके ये सब अपने नोबल्स को मिनिस्टर्स पर दे देते थे, ओके ये और कोई खबर नहीं रखते थे। तो क्या होगा अगर घर का मालिक ही अगर केयरलेस होगा तो वो घर तो ज्यादा दिन तक नहीं चलेगा। इसी तरह से कि मुगल डायनेस्टी के औरंगजेब के बाद जितने भी रूलर्स आए, ओके वो सब इनएफिशिएंट थे, ओके उनमें कोई दम, उनमें कोई एबिलिटी नाम की कोई चीज नहीं थी। और हम लोग देखते हैं औरंगजेब का जो चार बेटे थे, ओके तो आफ्टर द डेथ क्या हुआ कि चारों आपस में लड़ने लगे और आखिर में बहादुर शाह द फर्स्ट ही बिकेम द रूलर ऑफ मुगल डायनेस्टी, ओके मुगल डायनेस्टी या मुगल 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 एम्पायर। तो सक्सेसर जो हुआ करते थे ओके औरंगजेब के, वो देवे इनएफिशिएंट, वो लोग उन लोगों में औरंगजेब के जैसा, अकबर के जैसा, जहांगीर के जैसा, बाबर के जैसा, हुमायूं के जैसा दम नहीं था, दमखम नहीं था, ओके और ये भी एक वजह बनी, ये भी एक काउज बना फॉर द डाउनफॉल ऑफ द मुगल एम्पायर। ओके नंबर थ्री में देखेंगे क्या है, डीजनरेशन ऑफ मुगल नोबिलिटी, ओके डीजनरेशन वो लोग स्टेटस जो नोबिलिटी का था, नोबल्स का, ओके जो कोर्ट में मुगल कोर्ट में बैठते और पॉलिसी बनाकर अकबर को बहुत ऊपर उठाया, ओके शाहजहां को बहुत ऊपर उठाया, लेकिन उस जमाने में जो नोबिलिटी थी, नोबल्स थे, वो बहुत एफिशिएंट थे, ओके बड़ा ऑनेस्ट थे, ईमानदार थे। बट आफ्टर द डेथ ऑफ औरंगजेब, ओके ऑल द नोबल्स, ओके एंड द नोबल नोबल्स, ओके नोबल्स मिनिस्टर्स, दे बिकेम करप्ट, वो लोग करप्टेड हो गए, ओके क्यों देख रहे हैं, जैसे एग्जाम्पल ले लीजिए कि अकबर के टाइम में बैरम खान थे, मुगल डायनेस्टी को डूबते हुए डूब रहा था, दोबारा इसको निकाल दिया, ओके अब बैरम खान के जैसा कोई नोबल नहीं था, ओके अब मोहम्मद खान के जैसा कोई नोबल नहीं था, अब असफ खान के जैसा कोई नोबल नहीं था, अब अब्दुल रहीम खाने खाना के जैसा कोई नोबल्स नहीं था, ईमानदार नोबल्स नहीं थे, अब उनके पास कोई एफिशिएंट नोबल्स नहीं थे, जितने थे सब करप्ट थे, सेल्फ सेंटर्ड थे और ग्रीडी थे, ओके सब पावर के भूखे थे। तो जब ऐसा हुआ तो मुगल डायनेस्टी को तो खत्म होना ही था, डिक्लाइन तो होना ही था, डाउनफॉल तो होना ही था। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग नंबर फोर, कोर्ट फैक्शंस, कोर्ट में टग ऑफ वॉर चल रहा था, ओके ग्रुपबंदी चल रही थी, जब जिसमें कौन कौन ग्रुप थे, हिंदुस्तानी, ईरानी, तुरानी और हिंदुस्तानी, ईरानी, तुरानी, ओके ये सब ग्रुप्स थे, ओके ये सब ग्रुप्स थे, ये सब एक और ग्रुप अफगानी, ये सब ग्रुप्स थे, ओके हिंदुस्तानी, ईरानी, तुरानी, अफगानी, ओके ये सब जो नोबल्स ग्रुप थे, ये सब ग्रुप से बिलोंग करते थे और सब ग्रुप चाह रहा था कि मेरा लाइक माइंडेड किंग, ओके हम लोग के पास ज्यादा पावर, ओके और वो लोग पावर क्यों एक्वायर करना चाह रहे थे, क्योंकि उनका अपना पर्सनल बेनिफिट, पर्सनल प्रॉफिट के लिए, ओके तो ये जितना भी नोबल्स थे या मुगल डायनेस्टी में जो कोर्ट में जो ये लोग जो नोबल्स थे, आपस में टग ऑफ वॉर चल रहा था, फ्रिक्शन पैदा हो गया, ओके और जब इन लोगों में यूनिटी जब नहीं थी, ओके बिकॉज किंग वॉज नॉट एबल, किंग वॉज नॉट एफिशियंट, किंग वॉज नॉट पावरफुल, ओके और जब किंग पावरफुल नहीं था तो इसके उसके जो सबऑर्डिनेट में ये लोग जो थे, ये लोग क्या क्या आपस में लड़ने लगे और किंग कंट्रोल नहीं कर पाया, ओके किंग कंट्रोल नहीं कर पाया, जब किंग वीक था, ओके तब तो मीन्स द मुगल डायनेस्टी फेल लाइक द हाउस ऑफ कार्ड्स, मुगल डायनेस्टी वैसे गिर गया, वैसे डेमोलिश कर गया जैसे ताश का बना हुआ घर, ओके नेक्स्ट देखेंगे ये है डिफेक्टिव लॉ ऑफ सक्सेशन, एक टर्म है, ओके एक टर्म है जिसको हम लोग बोलते हैं प्रीमोजेनिएचर,
Primogeniture. Primogeniture means the first son, the eldest son to be the successor. Okay, to be the successor. Okay, to be the king. मतलब वो बड़ा लड़का ही रूलर बनेगा, बड़ा लड़का ही रूलर बनेगा. ऐसा कोई रूल नहीं था. ओके, ऐसा कोई रूल नहीं था. एक एग्जांपल मैं देता चलो. व्हेन शाहजहां डाइड, ओके, व्हेन शाहजहां डाइड, तो ही हैड फोर सन्स. ओके, फर्स्ट टू सन्स वेयर दाराशिको एंड औरंगजेब. ओके, तो दाराशिको during the period of Shahjahan expressed his wish that he should be my successor. वो मेरा successor बनेगा. Okay, Aurangzeb उसको नहीं माने. Okay, और उसको Battle of Samugal, which had taken place in the year 1658 में Dara Shikoh was beheaded. Okay, वो behead कर दिया गया and Aurangzeb became the emperor of India against the wish of his father Shahjahan. शाहजहां के विल के खिलाफ, विश के खिलाफ औरंगजेब मुगल एम्पायर के किंग बन गए. हालांकि और शाहजहां चाहते थे कि दारा शिकोह उनका जो पहला लड़का वो. तो यहाँ पे हम क्या देखते हैं, प्रीमोजेनिएचर जो फॉर्मूला है, पहला बेटा बड़ा बेटा वो जो किंग बनेगा वो नहीं था. ओके, तो ये फॉल्टी सिस्टम जो था दैट ऑल्सो After the death of any ruler, okay, उनके जितने भी लड़के हुआ करते थे वो सब आपस में लड़ने लगते थे. ओके, आपस में लड़ने लगते थे, खून खराबा होता था और वो भी एक वजह बना डाउनफॉल का. नेक्स्ट जो है राइज ऑफ मराठा. ओके, राइज ऑफ मराठा में हम लोग देखेंगे. अभी हम लोग देखें शिवाजी के बारे में. शिवाजी जो थे वो डायरेक्ट चैलेंज दिए थे औरंगजेब को और ये धीरे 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 पावरफुल भी हो रहे थे. ओके, शिवाजी के एक्सपायर करने के बाद जो मराठास थे उन लोगों का वो लोग डिटरमेंट हो गए कि हम लोगों को अब हिंदू राष्ट्र बनाना है, मुगलों को यहाँ से भगाना है. इसलिए हिंदू पद शाही, हिंदू पी ए डी पद शाही, हिंदू पद शाही का मामला इन्होंने शुरू किया. उसके बाद हम लोग देखते हैं वो लोग बहुत पावरफुल बन गए. ओके, मराठा बहुत ज्यादा पावरफुल बन गए और मराठा के टाइम में ही एक बैटल हुआ. ओके, जिसको बोलते हैं थर्ड बैटल ऑफ पानीपत, अहमद शाह अब्दाली. ओके, दैट बैटल वाज फाउट इन 1761. ओके, अहमद शाह अब्दाली एंड मराठा. ओके, एंड मराठा दे वर वेरी पावरफुल बट वेरी ड्रामेटिकली दे वर डिफीटेड. वो लोग हार गए, हरा दिए गए, शिकस्त खा गए. ओके, और इस तरह से डाउनफॉल ऑफ द मराठास हैड टेकन प्लेस एंड एट द सेम टाइम मुगल्स आल्सो डिक्लाइन, मुगल आल्सो हैड टू फेस द डाउनफॉल. ओके, वो लोग चाह रहे थे मराठास के हम लोग पावरफुल होके हिंदू पद शाही का फॉर्मूला अपना के हम लोग ग्रेट बन जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ. मींस द थर्ड बैटल ऑफ पानीपत प्रूव्ड एज द बर्नियल ग्राउंड फॉर मराठास और लास्ट में मुगल भी खत्म हो गए. ओके, इस तरह देखते हैं कि राइज तो हो रहा था मराठास का, लेकिन वो लोग मराठास ज्यादा दिनों तक नहीं. और एक बात मैं और कहता चलूं कि डाउनफॉल ऑफ द मराठास जरूर हुआ, लेकिन मराठास चले इतना पावरफुल नहीं थे, उनकी कमर टूट गई थी आफ्टर द थर्ड बैटल ऑफ पानीपत इन द ईयर 1761. ओके, इसको हम लोग मराठास को नेक्स्ट टॉपिक में डिस्कस करेंगे. हम लोग का है मराठास, हम लोग डिस्कस करेंगे. उसके बाद आइए मिलिट्री वीकनेस. ओके, मिलिट्री वीकनेस हम लोग देखेंगे कि मिलिट्री दैट इज कॉल्ड द बैकबोन ऑफ एनी एम्पायर. किसी भी एम्पायर का वो बैकबोन रीढ़ की हड्डी कहलाती है. बट क्या हुआ कि मेहरवारी जागीरदारी सिस्टम, इसको क्या बोलेंगे हम लोग, एग्जाम्पल यहाँ पे दे सकते हैं कि आपका मनसबदारी सिस्टम. ओके, मनसबदारी सिस्टम, मनसबदार, जागीरदार, उनके पास में जितना भी सोल्जर्स हुआ करता था उनके पास होता था. एग्जाम्पल ले लेते हैं कि व्हेन बैरम खान रिवोल्टेड अगेंस्ट अकबर. ओके, जब अकबर के खिलाफ वो रिवोल्ट कर दिए थे तब क्या हुआ कि मनसबदारी की वजह कर जितने भी सोल्जर्स थे सब अकबर का साथ नहीं दिए बल्कि बैरम खान का साथ दिए.
ओके यस, बैरम खान को सब्जेक्ट कर दिया गया, हरा दिया गया और उसको अरेस्ट करके कोर्ट लाया गया था। बाद में अकबर ने माफ भी कर दिया था, लेकिन कहने का मेरा मतलब है कि जितना भी सोल्जर्स हैं वो सोल्जर्स मनसबदार जो हेड ऑफ मनसबदार मनसब होते थे, मनसबदार होते थे, जागीरदार होते थे, उनकी बात सुनते थे। ओके उनकी बात सुनते थे ओके। तो इस तरह ये एक फॉल्टी सिस्टम दिख रहा है इन द फॉर्म ऑफ जागीरदारी सिस्टम एंड मनसबदारी सिस्टम ओके। और भी देखेंगे कि मिलिट्री अपडेट्स नहीं हो रहे थे ओके, अपडेट्स मिलिट्री ट्रेनिंग नहीं दिया जा रहा था, वो लोग अपडेट्स नहीं हो रहे थे। और वेन मिलिट्री द बैक रिब ऑफ एनी डायनेस्टी जब वो वीक हो गया तो डाउनफॉल वॉज अनअवॉइडेबल ओके, डाउनफॉल तो पक्का था। उसके बाद इकोनॉमिक बैंक्रप्सी ओके, इकोनॉमिक बैंक्रप्सी ये देखेंगे कि ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ शाहजहां, शाहजहां ने ही वॉज कॉल्ड द प्रिंस ऑफ मॉन्यूमेंट्स ओके, ही वॉज कॉल्ड द प्रिंस ऑफ मॉन्यूमेंट्स, ही कंस्ट्रक्टेड मेनी मॉन्यूमेंट्स ओके, ताजमहल, रेड फोर्ट, शीश महल, दिस दैट एंड ऑल ही कंस्ट्रक्टेड ओके। और इसी तरीके से हम लोग शाहजहां के बाद हम लोग देखेंगे, शाहजहां के बाद फिर हम लोग देखेंगे औरंगजेब और अदर रूलर्स, दे ऑल्सो कंस्ट्रक्टेड अ फ्यू मॉन्यूमेंट्स ओके, फ्यू मॉन्यूमेंट्स। और साथ ही साथ ये भी देखेंगे कि इकोनॉमिकली ओके, इकोनॉमिकली बहुत ज़्यादा औरंगजेब के टाइम में इकोनॉमिकली उस जमाने में जो GDP इंडिया का था वो 27% था GDP, अगर जितना भी यूरोपियन कंट्री पे एक साथ रख दिया जाए तब भी उन लोगों का GDP 27% नहीं था जितना कि इंडिया का था। तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि इकोनॉमिक है जो टैक्स और रेवेन्यू कलेक्ट किया जाता था ओके, वो पूरा जमा नहीं होता था मुगल ट्रेजर ओके, और भी दूसरे रास्ते थे जिसकी वजह कर क्या कि इकोनॉमिकली धीरे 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 वीक होते जा रहे थे मुगल इंपायर। और जब इकोनॉमिकली जब वो वीक हो गए तो डाउनफॉल इस तरह आया। उसके बाद हम देखेंगे नेक्स्ट नंबर 9, इन्वेजन ऑफ नादिर शाह एंड अहमद शाह अब्दाली। नादिर शाह हैड अटैक्ड इंडिया 1739 ओके, 1739 नादिर शाह अटैक्ड, नादिर शाह जब अटैक किए तो पिक ऑफ थॉर्न ओके, वो यहां से उठा के लेके चला गया ईरान ओके, वो यहां से उठा के पर्शिया ईरान लेके चले गए नादिर शाह। नादिर शाह का अटैक थी 1739 और अहमद शाह अब्दाली थर्ड बैटल ऑफ पानीपत वो 1761 में अटैक की। और दोनों जो अटैक थे इसका मुकाबला मुगल इंपायर्स नहीं कर पाए, तो दैट प्रूव्ड दैट मुगल इंपायर्स बिकेम वेरी वीक ओके, दे बिकेम वेरी वीक। और जब वो लोग एक्सटर्नल इन्वेजन का मुकाबला नहीं कर पाए तो उस जमाने में तब ये बात क्लियर हो गया कि अब मुगल डायनेस्टी ज्यादा दिनों तक नहीं रहेगा ओके, मुगल डायनेस्टी ज्यादा दिनों तक नहीं रहेगा। उसके बाद हम लोग ये भी देखें कि बहादुर शाह द सेकेंड के टाइम में रिवोल्ट ऑफ 1857 हुआ और बहादुर शाह जफर को अरेस्ट करके रंगून भेज दिया गया ओके। तो नेक्स्ट हम लोग देखें अराइवल ऑफ यूरोपियन ओके, 1600 में ईस्ट इंडिया कंपनी का एस्टैब्लिशमेंट हुआ, फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी आए डच लोग आए, धीरे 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 यूरोपियंस इंडिया में फॉर द पर्पस ऑफ ट्रेड एंड कॉमर्स आए ओके। और बाद में ये लोग जैसा कि हमने फर्स्ट चैप्टर में इंपीरियलिज्म एंड कॉलोनियलिज्म के बारे में डिस्कस किया, तो वो लोग पहले इंपीरियलिज्म यानी पूरे कंट्री इलाका को धीरे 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 वो लोग अपने कब्जा में लिया और उसके बाद कॉलोनियलिज्म का जो मामला शुरू किया, मतलब यहाँ के रिसोर्सेज, यहाँ मैन रिसोर्स, यहाँ के रॉ मटेरियल्स, यहाँ के मिनरल्स को यहाँ से ले जाना शुरू किया, मतलब कि यूरोपियंस के आने के बाद ओके द डाउनफॉल ऑफ द मुगल्स एकदम स्टार्टेड ओके। एंड लेटर यूरोपियंस स्पेशली इंग्लिश ओके, इंग्लिश defeated the Mughals and they became the supremo of India okay, they became the supremo of India। so ye ek long discussion hua hum log ka rise of regional power ke bare mein, jisme hum log ne kya dekha chronological order ya geological order of Mughal emperors, uske baad downfall, causes of the downfall of the Mughal empire okay। तो आज के लिए इतना ही रखा जाए, नेक्स्ट क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे वो बंगाल के ऊपर डिस्कस करेंगे, रीजनल पावर बंगाल के ऊपर और डिटेल्स में डिस्कस करेंगे ओके। थैंक यू वेरी मच।